पैलेस से इस्लामाबाद के लिए जा रहे हैं, एक वजह से बच्चे मार रहे हैं, कोई फिक्र नहीं से बात कर बच्चे ने आपको कुछ शर्म है इस बात की बच्चे दरवाजा से बैठे बंदे मारते कोई नहीं आएगा खुदा के वास्ते दरवाजा दिखे दे रही है ऊपर से खुदा के वास्ते महीने का बच्चा बादशाह का दरवाजा खुलवा दे खुदा का वास्ता उस बंदे को खुद दरवाजा खुलवाए। ये स्टाफ है जो बिल्कुल खामोश खड़ा है यहाँ, इन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं है इस बात की। एक माँ का बच्चा है, छोटे बच्चे की हालत देखे इधर। दरवाजा खोलते बच्चे की जान पे बनी है। इसका कौन होगा जिम्मेदार? आप होंगे बच्चे को कुछ हो गया सर, इसके जिम्मेदार आप होंगे अगर बच्चे को कुछ हुआ तो। ये याद रखिए इतने बदतमीज और गिरा हुआ यार। देखिए सब लोग बच्चा गिर है, एयर फ्रांस का मसला है, वो हैंडलिंग एजेंट है, उसने प्रॉपरली एसी वैन भी पहले हटा दिए, उसको दोबारा सख्ती से कहा गया है जब फ्लाइट लेट हो जाए तो फ्लाइट प्लान दोबारा बनता है। ये मसला और मेरा जितना इंजन स्टार्ट हो यहाँ 2 घंटे बिल्कुल 2 घंटे बिल्कुल बताया तो मेरे भाई मेरे पास में कुछ नहीं है, कैप्टन का और ये फ्रांस का मसला है यार। आप पहले बताते मीडिया बता देते लोगों को यार यात्रा में 2 और घंटे आप बैठ जाते हैं। मेरा मसला ही नहीं है, आप मुझे वैसे ही सुनाना चाहते हैं सुना लें, मारना चाहते हैं आप कैसे पूछेंगे? मैं बता रहा हूँ अब आप सुन कौन जिम्मेदार जो ग्राउंड है उसकी एसी वैन भी जल्दी हटाइए, उसकी और अभी आपको फ्लाइट प्लान देंगे तो हम चल पड़ेंगे। और जो ही चले अब दूसरी बात एक जुमला और मैं भी 35 साल अगर फ्रांस में हो गया मुझे, मैं फ्रांसों को चलता हूँ, वो ऐसे आप नहीं करते। फिर पिछले लेट हो यार, मेरी गल की खिदो क्यों नहीं करते? सारे अंदर हो सारे अंदर ना हो